एक खरगोश सारे गाजर का जूस पी जाता है और फिर कछुए को धक्का मारकर भगा देता है। कछुआ रोता हुआ जंगल की ओर चला जाता है। रास्ते में उसे केले से भरी गाड़ी दिखती है। कछुआ गाड़ी चलाकर खरगोश के पास लाता है। खरगोश मजे से सारे केले खा जाता है, लेकिन उसका पेट नहीं भरता। यह देखकर कछुए को गुस्सा आ जाता है और वह खरगोश को पकड़कर पेड़ पर फेंक देता है। खरगोश पेड़ से नीचे गिरता है और अंगूर के बाग में पहुंच जाता है। फिर अंगूर खाने लगता है और कछुआ चुपचाप रोने लगता है।